वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल गाइस। आप सबका छोटा भाई मिथुन और मैं 90 डे का चैलेंज दिया और डे 25 पे आने की 25 और डेली में बताता हूँ कौन सा जूस कैसे बनाया जाता है। तो गाइस आज बनाएंगे आंवला, जिंजर और हनी, वो सबका मिक्स करके हम बनाएंगे जूस। उसमें क्या क्या डालना है नहीं डालना है सब डिटेल में बताएंगे। ठीक है, चलिए बना के दिखाते हैं। तो गाइस ये रहा लेमन, इसको पहले काट लेते हैं। तो गाइस ये जिंजर भी डाल देते हैं जो कि आती है, और ये रहा हनी, हनी भी डाल देते हैं जो कि देख सकते हैं हनी है, इसको डालना पड़ेगा। तो गाइस इतना हनी बस है, ज़्यादा नहीं डालना है। और डालेंगे पानी। तो गाइस पानी डाल देंगे, अभी इसको करेंगे मिक्स। तो गाइस ये भी रेडी हो गया, इसको हम गिलास में डाल के दिखाएंगे। ठीक है, अभी पूरे अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब हम इसको गिलास में डाल के दिखाते हैं। तो गाइस ये रहा गिलास, इसको पहले छान के इसमें डालना है, इसको पहले छानना पड़ेगा। तो गाइस ये जूस रेडी है, आप लोगों को कमेंट करके बताएं कि कैसा लगा। गाइस मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक बाय बाय।